बच्चों की सेहत का ये राज बड़े बड़े डॉक्टर आपसे छुपाते हैं। अगर आपके बच्चे को बार बार सर्दी जुकाम होती है और दवाई से भी फर्क नहीं पड़ रहा है, तो आपको 2 लौंग और 2 इलायची को ले लेना है और अच्छे से भून लेना है जब तक ये एकदम कोयला न बन जाए। फिर इन्हें अच्छे से पीस लेना। उसके बाद इसमें आधा चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना और अपने बच्चे को पिला देना। एक बार के इस्तेमाल से ही काफी फायदा देखने को मिलेगा। वीडियो को लाइक करना न भूले। इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो।